अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल किचन तड़का। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड क्लिक ऑन द बेल आइकन फॉर मोर वीडियोस एंड सपोर्ट माय चैनल। आज हम बना रहे हैं चिकन टिक्का, जो कि मैं नहीं मेरे हस्बैंड बना रहे हैं। तो इंग्रेडिएंट्स आप उसके नोट कर लें। ये मेरे चैनल की फ़र्स्ट वीडियो है, जो कि आज की रेसिपी मैं नहीं मेरे हस्बैंड बना रहे हैं। उम्मीद करती हैं आप सब लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम लेंगे 1 टेबलस्पून सॉल्ट, हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला, हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च, 3 और 4 टेबल स्पून सूखा धनिया पिसा हुआ, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी। हाफ़ कप दही में हम तमाम मसाले मिला के चिकन को लगाकर उसको मैरिनेट होने के लिए आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। जब तक कि हमारा चिकन रेडी होता है उतनी देर तक हम कोयले अपने तैयार कर लेते हैं। इसको चूल्हे पे हम इसलिए तैयार कर रहे हैं कि ऊपर हमारा टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा इनको रेडी करने के लिए। चिकन हमारा तैयार हो गया है और इसको तो सीखों पे भी लगा दिया गया है। अब हम इसको लेके जाएंगे ऊपर, क्योंकि हमारे कोयले भी रेडी हो चुके हैं। अब हम चलते हैं छत, और बाकी सारा काम हम छत पे ही करेंगे। चलें लेट्स गो। अब हम आ गए हैं छत पे। छत पे मौसम काफ़ी प्यारा है, हवा चल रही है और बादल भी आए हुए हैं। चलिए अब हम अपना चिकन रख देते हैं पकने के लिए। चिकन को हमने रख दिया है पकने के लिए। तकरीबन आधे घंटे में हमारा चिकन पक के तैयार हो जाएगा। तब तक के लिए हम गार्निशिंग का सामान रेडी करते हैं नीचे चल के। चिकन हमारा रेडी हो गया और ये तो देखने में इतना डिलीशियस लग रहा है, अभी मुंह में पानी आने लग गया। यकीनन आप लोगों के मुंह में भी पानी आ रहा होगा। आप लोग भी घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बना है। लेकिन वैसे अभी मैंने चखा नहीं है, देखने में ही लग रहा है। अब हम नीचे चलते हैं, रोटियों का देखते हैं। तब तक के लिए ये कंप्लीट हो जाएगा और नीचे आ जाएगा, देन हम इसको डिश आउट कर लेंगे। चलें देखते हैं रोटियों का क्या बना है। रोटियां भी हमारी बन चुकी हैं। अब चिकन आता है नीचे तो हम उसको डिश आउट कर लेते हैं। लो चिकन आ गया है, अब इसको डिश आउट किया जा रहा है। मज़ीद इस तरह की टेस्टी सी डिशेस सीखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिल जाए। अब इसकी डिश आउट किया जा रहा है, तो मैं इसको उसके बाद इसकी गार्निशिंग कर लूँगी। काफ़ी गर्म है इसलिए टाइम लग रहा है इसको डिश आउट करने में। चलिए चिकन हमारा डिश आउट हो गया। अब मैं इसकी गार्निशिंग कर रही हूँ। गार्निशिंग के लिए मैं सिंपल सी चीज़ें यूज़ कर रही हूँ। आप इसके अलावा धनिया भी यूज़ कर सकते हैं, लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। लेमन तो हम यूज़ करेंगे, लेकिन इसके ऊपर डालने के लिए गार्निशिंग में मैं सिर्फ ये सिंपल सी चीज़ें यूज़ करती हूँ। उसके बाद हम इसको सर्व कर लेंगे। आप इसको अपनी पसंद से जिस तरह चाहे गार्निशिंग कर सकते हैं। अब ये सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। कमेंट्स में मुझे लाजमी बताइएगा कि कैसा बना है और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।